आज हम बनाने जा रहे हैं डनन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR-X540BT। ये पीस नो साउंड फॉल्ट के लिए आया है और इसके HDMI कॉम DSP IC में कुछ जगहों पे रस्ट है। अगर आप इसको गौर से देखें तो सबसे पहला काम जो हम करेंगे वो है इसको वॉश करेंगे। चलिए इसको हम सबसे पहले वॉश करेंगे। एक नो साउंड फॉल्ट के लिए जो जो हम करते हैं, छोटे छोटे पार्ट्स हम चेक करेंगे एक एक करके। उसके बाद हम देखते हैं। जितना संभव हो सका उतना हमने इसको क्लीन किया है और अब जो है इसके हम छोटे छोटे पार्ट्स जो नो साउंड से संबंधित हैं उसे हम चेक करेंगे। और यहाँ पर एक दिक्कत है, अगर आप गौर से देख पा रहे हो तो ये साइड में ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने कुछ गड़बड़ हुई है। कुछ तो यहाँ पे दिक्कत है। यहाँ पर इसको हम चेक करेंगे, क्या दिक्कत है उसको ठीक करेंगे। चलिए चेक करते हैं, इसके छोटे छोटे पार्ट्स चेक करेंगे और यहाँ पर जो दिक्कत है उसको हम ठीक करेंगे। क्या दिक्कत है देखते हैं। इसके जितने भी छोटे छोटे पार्ट्स थे जो नो साउंड से संबंधित थे उनको हमने चेक किया है, कोई भी फॉल्टी निकला नहीं है। एक फॉल्टी है, वो ये है, इसको हम सर्विस मैनुअल की सहायता से देखेंगे कि क्या ये वाकई में ख़राब है, तो इसको हम चेंज करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ दिक्कतें थी जिसको हमने ठीक किया है। प्लस ये जो आईसी है यहाँ पर दिक्कतें थी। पिन नंबर 33 से लेकर के 48 तक हमने इसको ठीक किया है। अब जो है हम एक रेजिस्टेंस जो कि यहाँ पर है दिक्कत, उसको हम चेक करेंगे अगेन सर्विस मैनुअल की सहायता से, और ज़रूरत पड़ी तो उसे भी चेंज करेंगे, बदलेंगे उसको। ये जो रेजिस्टेंस है जिसकी मैं बात कर रहा था, यहाँ से सेकंड RN7430, और ये है अपना RN7430 75 ओम्स। 75 ओम्स ये सही दिखा रहा है क्योंकि इसके आसपास के जितने भी हैं सब 33 ओम्स के हैं, तो मुझे लगा कि वो भी 33 ओम्स ही होने चाहिए, लेकिन वो सही है। अब हम इसको फिट करेंगे। बैंक ऑफ बड़ौदा के संग त्योहार की उमंग, शुभ भी लाभ भी, स्वीटनेस जी शुद्ध सही।
कौन सा कॉफ सिरप दूं? चलिए डॉक्टर से पूछते हैं। खांसी के कई कारण हो सकते हैं। हिमालय कॉम्प्लेट का ऑलराउंडर हर्बल फॉर्मूला गले और दे खांसी से 18 12 that 216 18 13 that हिमालय खांसी का ऑलराउंड। ऑल चैनल वर्किंग गुड है। अब हम कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की बात करेंगे जो कि कंपलसरी है, आना चाहिए। थ्री 3.3 वोल्ट है। 1.12 और यहाँ पर ये छोटे छोटे रेगुलेटर्स का इस्तेमाल किया है। थ्री 3.291 1.120 इस तरफ भी उतना ही है। वन 1.8 यहाँ पर 3 रेगुलेटर लगा हुआ है और इसकी जो सप्लाई है लिखा हुआ है 5 वोल्ट 12 वोल्ट प्लस माइनस। यहाँ पर इनपुट सप्लाई है 12 वोल्ट और ये जो है यहाँ पर 5 वोल्ट है। ये प्लस 12 वोल्ट और सेकंड माइनस 12 वोल्ट ही है। यहाँ पर एक रेगुलेटर है इनपुट सप्लाई है 5.199 और ये 3.3 का रेगुलेटर है और तो कहीं कुछ है नहीं। खैर फ़िलहाल हम जो है ये समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम था क्या। तो ये जो आईसी है इस आईसी पे इसको हम ऐसा कह सकते हैं कि जानबूझकर किसी ने इसको डैमेज किया था। नेचुरली था नहीं। मैंने इस आईसी को दिखाया भी कि देखिए किस तरीके से डैमेज किया गया है। ये आईसी ये है अपनी कुछ सर्विस मैनुअल के हिसाब से इसको अगर हम समझें तो ये सब रेगुलेटर सप्लाई है। कंपलसरी है, ये आना चाहिए।
और जिस आईसी को डैमेज किया गया था मैं उसकी बात करूंगा अभी। ये है वो आईसी जिसे एक साइड से डैमेज किया गया था। बाकी कोई छोटे मोटे पार्ट्स हमने सभी चेक किए हैं, कोई भी पार्ट्स ख़राब मिला नहीं है। चलिए इसको हम फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। अरे ठीक है, वहीं पर चीज लेकर आया हूँ। बाबा चोट लगेगी, चोट लगेगी। हाँ, इधर चोट लगी और इधर ऐसे कुछ नहीं करूँगी। जिन हमारे मित्र का है उनकी रिक्वायरमेंट है HDMI की, हमने HDMI कनेक्ट किया है और वो भी वर्किंग गुड है।